दोस्तों ये है एप्पल आईफोन 11। अगर आप इस मोबाइल को बाय करते हैं तो आपको इसमें कौन कौन से फीचर दिए जाएंगे आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। 6.1 इंच का आपको रेटिना HD डिस्प्ले इसमें दिया जाएगा। 12 मेगापिक्सल का प्राइमरी ड्यूल कैमरा आपको इसमें दिया जाएगा। 12 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा इसमें दिया जाएगा। प्रोसेसर की बात करें A13 बायोनिक चिप इसमें लगी हुई है। इस मोबाइल में आपको 64 GB की इंटरनल स्टोरेज दी जाएगी और 128 GB की इंटरनल स्टोरेज के साथ भी ये मोबाइल आपको मिल जाएगा, बट इनके प्राइस अलग अलग होंगे। दोस्तों अगर आप इस मोबाइल को बाय करना चाहते हैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक दिया जाएगा, वहां से आप इस मोबाइल को बाय कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, मैं राजेंद्र सिंह। डेली अर्निंग और टेक्नोलॉजी से जुड़ी जानकारी के लिए जुड़े रहिए अपने ही यूट्यूब चैनल टेक्निकल MRD पे।